रिलेंटेस बीएम सिर्फ एक कॉम्बिनेशन दवा है जिसका इस्तेमाल खांसी के इलाज के लिए किया जाता है। ये नाक, श्वासनली और फेफड़ों में बलगम को पतला करता है, जिससे बलगम को बाहर निकालना आसान हो जाता है। ये नाक बहने, छींकने, खुजली और आंखों से पानी निकलने की समस्या से भी राहत देता है। रिलेंटेस बीएम सिर्फ 2 दवाओं का मिश्रण है, टर्बुटालाइन और ब्रोमोहेक्सिन, जो खांसी से राहत देता है। टर्बुटालाइन एक ब्रोंकोडाइलेटर है जो श्वासनली की मांसपेशियों को आराम पहुंचाता है और उन्हें फैलाता है। ब्रोमोहेक्सिन एक म्यूकोलिटिक है जो म्यूकस बलगम को पतला और ढीला बनाता है, जिससे खांसी में आराम मिलता है। साथ में वे सांस लेना आसान कर देते हैं।